إن الحمد لله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وأصحابه الذين هم نجوم الهدى وقادة الضبى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. صدق الله العظيم. میرے محترم بزرگ دوستو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا تذکرہ ہمارے یہاں پر چل رہا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور مبارک زندگی کے 10 پوائنٹس میں بیان کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. یعنی اگر کوئی ان 10 امور کو، 10 نکات کو یا 10 پوائنٹس کو یاد کر لیتا ہے، تو کم سے کم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا خلاصہ اس کے ذہن میں بیٹھ جاتا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بہت سی باتیں اس کے پاس معلومات کی شکل میں پہنچ جاتی ہیں. چنانچہ اس وقت ہمارا تذکرہ چل رہا ہے، وہ 9 پوائنٹ ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کا سفر، جو حجۃ الوداع کہلاتا ہے، آخری حج ہونے کی وجہ سے، یا حجۃ البلاغ کہلاتا ہے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کا حکم صحابہ کرام کو اسی سفر حج کے موقع پر عطا فرمایا تھا. ظاہر ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے بھی قرآن کریم میں حج سے متعلق فرمایا کہ اس کے مہینے مشہور ہیں، معلوم ہیں سب کو، یعنی رمضان کا مہینہ ختم ہوتے ہی حج کے مہینے شروع ہو جاتے ہیں. تو سن ہجری 10 کے واقعات چل رہے ہیں. رمضان کے بعد شوال شروع ہوتا ہے، اور شوال میں ایک بڑا واقعہ پیش آتا ہے، وہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی وفات ہوتی ہے شوال کے مہینے میں، اور عجب اتفاق کے اسی دن سورج کو گہن بھی لگتا ہے. تو زمانے جاہلیت کی ذہنیت کے مطابق لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ آج حضرت ابراہیم ابن محمد کا انتقال ہوا ہے، اس وجہ سے سورج کو گہن لگا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سورج گہن کی نماز پڑھائی، اس کے بعد خطبہ دیا، اور خطبے میں یہی بات ارشاد فرمائی کہ چاند اور سورج یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، یہ کسی کے مرنے پر یا پیدا ہونے پر گہن نہیں لگتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کاملہ کا اظہار فرمانا چاہتے ہیں کہ سورج جیسی بڑی طاقتور چیز بھی ہمارے دست قدرت سے باہر نہیں ہے، ہم جب چاہے اس کو روشن کر دیں گے اور جب چاہیں گے اس کو بے نور کر دیں گے، یہ ہمارے اختیار میں ہے. تو بہرحال حج کے مہینے جب شروع ہوئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرما دیا کہ ہمارا حج کا ارادہ ہے. تو لہٰذا اطراف کے جتنے قبیلے تھے اور جن جن کو پتا چلا، سب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس مبارک سفر میں شامل ہوتے چلے گئے. چونکہ جو ہے حج کے ایام ویسے تو شوال سے شروع ہوتے ہیں، لیکن حج کی تیاری اس سے پہلے ہی شروع ہو جاتی ہے. چنانچہ ہمارے ملک میں بھی اعلان ہوا ہے اس سال کے حج کے فارم شروع ہو گئے ہیں. تو لہٰذا جن کو اللہ تبارک تعالیٰ نے مالک نصاب بنایا ہے، ان پر تو حج فرض ہو جاتا ہے، لیکن حج فرض کے علاوہ جو لوگ تمنا رکھتے ہیں کہ اللہ کے دربار میں پہنچنا ہے، تو لہٰذا وہ بھی تیاری شروع کر سکتے ہیں. اس لیے کہ قرآن نے بھی جہاں پر حج کا ذکر کیا ہے، وہاں پر تیاری کا ذکر کیا اور کہا وَتَزَوَّدُوا، کہ تیاری کرو، سامان اختیار کرو. لیکن سب سے بڑا اور سب سے بہترین سامان کیا ہے؟ فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، کہ دل کا ارادہ کر لینا اور دل کا مچلنا اور دل کے اندر یہ تمنا پیدا ہو جانا اور اللہ سے ایک لگاؤ اور قلبی تعلق کا ہو جانا کہ مجھے اللہ کے دربار میں حاضر ہونا ہے، تو پھر اسباب کوئی حیثیت نہیں رکھتے ہیں. اللہ تبارک تعالی محض اپنے فضل و کرم سے بھی اپنے گھر پر اپنے بندوں کو بلا لیتے ہیں. تو لہٰذا جو تمنا کرنا چاہتے ہیں یا جو ارادہ رکھتے ہیں، وہ ابھی سے تیاریوں میں لگ جائے، دل کی تیاری بھی کرے، اور اسی کے ساتھ ساتھ
जो जाहिरी असबाब है, फार्म का भर लेना और दीगर जो कानूनी चीजें हैं इनको पूरा करने की कोशिश करें। क्या पता अल्लाह तबारक ताला ने इस साल कितने लोगों के हिस्से में और मुकद्दर में ये सआदत लिखी है कि वह हज बैतुल्लाह करें। और अगर हमारे हिस्से में न भी हो तो इरादा और नीयत करने में क्या जाता है, अल्लाह तबारक ताला तो दिलों को देखते हैं, अल्लाह ताला आमाल को देखते हैं, नीयतों को देखते हैं, सूरतों को और मालों को नहीं देखते। बहरहाल हम भी इस वक्त इरादा कर सकते हैं अल्लाह के दरबार में पहुंचने का और अपने हज के फरीजे को अदा करने का। बहरहाल हमारे यहाँ पर तस्किरा चल रहा था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल वदा के लिए रवाना हो चुके थे और मदीना मुनव्वरा से आपके रवानगी की तारीख थी 25 ज़ुल्क़ादा, 10वीं हिजरी है और ईसवी तारीख के एतबार से 22 फरवरी 632 ईसवी शनिचर का दिन है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा से रवाना हुए थे। पहला बड़ा पड़ाव ज़ुल्हुलैफा के मकाम पर, जो मदीने से करीब ही है, वहां पर हुआ था। फिर उसके बाद बड़ा पड़ाव मकाम रौहा पर हुआ था, उसका तस्करा भी हमारे यहाँ पर गुजर चुका। फिर उसके बाद गोया के 3 दिन हमारे यहाँ पर गुजर चुके थे और तीसरा पड़ाव था मकाम मुनसरफ में, जिसको मुसैजिद भी कहा जाता है। आज भी बदर के रास्ते पर जाते हुए ये मकाम लगता है। तो यहाँ पर आपने पड़ाव किया था, पड़ाव क्या बल्कि मगरिब ईशा की नमाज आपने यहाँ पढ़ी और फिर उसके बाद ईशाबाद यहाँ से थोड़ी देर आराम करके आपने रवानगी फरमाई थी। तो गोया के अब ये चौथा दिन शुरू हो रहा था और तारीख के एतबार से 28 ज़ुल्क़ादा थी और इसी तरह 25 फरवरी ये तारीख बन रही है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हज्जतुल वदा के सफर का ये चौथा दिन है। चुनांचे रात में आपने सफर शुरू फरमाया और फजर में मकाम उसाया पर पहुंचे, एक मकाम है वहां पर पहुंचे, आपने फजर की नमाज अदा की और फजर की नमाज के बाद देखा कि एक शिकार ज़दा हिरन नजर आ रहा है, एक हिरन है जिसको शिकार का तीर लगा हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर को खड़ा फरमाया वहां पर कि देखो कि ये शिकार का जानवर है और हालत एहराम में जानवर का शिकार करना या उसकी तरफ रहबरी करना ये जायज नहीं है, तो लिहाजा खड़ा फरमाया कि कोई इस जानवर को हाथ न लगाए और चुनांचे वहां से फिर आगे बढ़ गए। मकाम उसाया पर एक और वाकया ये पेश आया कि मदीना मुनव्वरा से चलते हुए हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में इजाजत ली, फरमाया कि मैं एक ऊंट अपने साथ लेना चाहता हूँ जिस पर सारा खाने पीने का साजो सामान रहेगा। तो हुजूर ने इजाजत दे दी और अपने पास की भी जो कुछ चीजें थी वो हजरत अबू बकर के हवाले कर दी। हजरत अबू बकर ने पूरा ऊंट तैयार फरमाया और अपने गुलाम के हवाले किया था और वो गुलाम साथ साथ में काफिले के चल रहा था। मकाम उसाया पर यह हुआ कि गालिबन फजर की नमाज के बाद थोड़ी देर आराम किए थे तो वो गुलाम भी सो गया और उसी वक्त में वो ऊंट वहां से निकलकर कहीं जंगल की तरफ चला गया। अब ये गुलाम भी उसके पीछे पीछे, यानी ये के मारूफ रास्ते में ढूंढने लगा, उसको कहीं नजर नहीं आया। बहरहाल और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काफिला मकाम उसाया से आगे की तरफ बढ़ गया। जोहर के वक्त में मकाम अर्ज पर पहुंचा, यहाँ पहुंचने के बाद आपने जोहर की नमाज अदा फरमाई या जोहर की नमाज से पहले ही का वाकया पेश आया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए, आपके एक तरफ हजरत फातिमा थी, दूसरी तरफ हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु बैठे और उनके बगल में हजरत अस्मा बिन्त उमैस उनकी घरवाली बैठ गई और इंतजार में थे कि भाई अभी दस्तरखान बिछेगा, कुछ खाने का इंतजाम हो जाएगा। तो दूर से देखा कि वो गुलाम तन्हा चलता हुआ आ रहा है, हजरत अबू बकर ने पूछा कि ऊंट कहाँ चला गया, तो उसने कहा कि ऊंट तो गायब हो गया, ऊंट तो गुम हो गया। तो हजरत अबू बकर को बड़ा गुस्सा आया और उसको डांटने लगे कि अगर सिर्फ मेरा सामान होता तो मैं नहीं डांटता था, उस पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी सामान था और तुमने वो ऊंट ही गुम कर दिया, एक ऊंट नहीं संभाल सकते, इस तरह के कलिमात और अल्फाज कहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर के इस रवैये को देखकर आसपास में जो लोग थे उनको कहने लगे कि उन्ज़ुरु इला हादल मुहरिम, इन मुहरिम साहब को देखो ये कैसे लड़ाई कर रहे, झगड़ा कर रहे अहराम की हालत में, मजाक के तौर पर फरमाया। ये वाकया सहाबा में फैल गया कि हुजूर का ऊंट गुम हो गया है और हुजूर के पास खाने पीने का इंतजाम नहीं है। तो कबीले असलम के लोग एक बहुत बड़ा बर्तन हलवे से भरा हुआ लेकर आए और हुजूर की खिदमत में पेश किया कि अल्लाह के रसूल आप इसको तनावुल फरमा लें। चुनाचे हुजूर और हुजूर के घर वालों ने
वो हलवा खाया, हजरत अबू बकर को भी बुलाया कि आओ अल्लाह ने हमारे लिए कितने अच्छे खाने का इंतजाम किया है। लेकिन बहरहाल हजरत अबू बकर गुस्से ही में थे। अब ये वाकया होने के बाद भी थोड़ी देर गुजरी कि हजरत सफवान बिन मुअत्तल रज़ियल्लाहु अन्हु, जिनका वाकया इससे पहले भी अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वाकये में वाकये इफ्क में आता है, उनका काम ही ये था कि काफिला रवाना होने के बाद जिसका कुछ सामान कोई चीज छूट जाए तो उसे उठाकर साथ में लेकर आते थे। तो सफवान बिन मुअत्तल रज़ियल्लाहु अन्हु आए और आते हुए वो ऊंट भी साथ में लेकर आए जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था। चुनांचे जैसे वो ऊंट आ गया तो हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के मिजाज में भी बशाशत आ गई कि हुजूर का सामान वापस मिल गया। लेकिन बहरहाल ये खबर और फैलती चली गई, यहाँ तक के अंसार में से साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, इनको पता चला कि हुजूर का ऊंट गुम हो गया है। तो वो अपना ऊंट जिस पर बेशुमार साजो सामान लदा हुआ था खाने पीने का, वो लेकर आए और हुजूर की खिदमत में पेश किया कि अल्लाह के रसूल ये ऊंट आपकी खिदमत में है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बरकत की दुआ दी और फरमाया कि हमारा काम तो हो गया, खाना भी हमारा हो गया और हमारा ऊंट भी वापस आ गया, तो लिहाजा उनको वापस लौटा दिया। तो हजरत साद बिन उबादा ने उस वक्त भी ये बात फरमाई थी कि अल्लाह के रसूल कि आप हमसे जो माल हमारा ले लें ये हमको ज्यादा महबूब है उस माल के मुकाबले में जो आप हमको वापस कर दें, हमारी हर चीज आपके लिए निसार है। उसी वक्त में साबित बिन कैस रज़ियल्लाहु अन्हु खड़े हुए और उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल ये साद बिन उबादा का खानदान तो वो है कि जमाने जाहिलियत में भी जब कभी हमारे ऊपर कहत आता या कोई और ऐसी बात पेश आती तो इनका खानदान हमारे लिए खाने पीने का इंतजाम करता था, यानी जमाने जाहिलियत से ही ये सखी लोग हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था उस मौके पर कि अन्नास महादिन का महादिन दहब वल फिद्दा, के लोगों के अंदर खूबियां हैं और ऐसी खूबियां हैं जैसे कि सोने चांदी जैसी कीमती कीमती खूबियां हैं लोगों के अंदर, तो लोगों की खूबियों का इस्तेमाल करना चाहिए। हाँ, अगर ये इस्लाम ले आ जाए तो फिर इनकी खूबियों में चार चांद लग जाते हैं। तो बहरहाल ये मकाम अर्ज पर यह वाकया पेश आया था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहीं पर जुहर की नमाज पढ़ी, असर की नमाज पढ़ी, मगरिब की नमाज पढ़ी और ईशा की नमाज भी इसी मकाम अर्ज पर पढ़ी और फिर ईशा की नमाज के बाद आप रवाना हुए। पूरी रात चलते रहे यहाँ तक के सुबह फजर की नमाज मकाम लिहाई जमल के नाम से एक मकाम है, वहां पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज पढ़ी और उसी मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक में दर्द होने लगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को बुलवाया और उनसे सर के बीच वाले हिस्से में पचना लगवाया, कपिंग करवाई, हिजामा करवाया। अब ये मसाइल के एतबार से मैं इसमें नहीं जाना चाहता हूँ कि हालत एहराम में हिजामा कर सकते हैं या नहीं कर सकते, हम तो बस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाकयात को जिक्र कर रहे हैं। बहुत सारी बातें ऐसी आएंगी जो मसाइल के एतबार से आगे पीछे होंगी, तो अभी हम सिर्फ हुजूर के वाकये को जिक्र करते हैं, मसाइल में नहीं पढ़ते हैं। तो यहाँ फजर की नमाज के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर में पछना लगवाया और फिर उसके बाद आगे बढ़े मकाम काहा पर पहुंचे। वहां पर पहुंचे तो आपको भी याद होगा कि अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने ज़ुल्हुलैफा से जब एहराम बांधे थे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक में, पेशानी मुबारक में खुशबू लगाई। तो जब मकाम काहा पर पहुंचे तो अभी हिजामा भी किया था और गर्मी भी थी और सारी चीजें होने की वजह से अब वो खुशबू अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर उतरने लगे, इसलिए कि वो जो खुशबू होती थी वो जामिद होती थी, वो हमारी तरह से इतर या परफ्यूम नहीं होता था। तो लिहाजा वो खुशबू जो है उतरने लगी, या तो पसीने की वजह से या फिर जो है धूप की वजह से, जो भी वजह रही हो। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्मा आयशा को मुखातब करते हुए फरमाया मा अहसन लौनुकि या शुकैरा, के या तो हुमैरा फरमाया या शुकैरा फरमाया कि आयशा देखो तुमने कैसा मुझे रंग दिया है और कैसा रंग नजर आ रहा है, मजाक के तौर पर फरमाया था। तो इससे अंदाजा एक बात का ये होता है कि सहाबाए कराम ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक एक अदा को महफूज रखा था। जैसे अब ये भी जो बात हम बयान कर रहे हैं कि पहले दिन यहाँ कयाम किया, यहाँ नमाज पढ़ी, यहाँ ये किया, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का एक एक दिन महफूज है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक अदा महफूज है। जरूरत इस बात की है कि हम कितना उसको अपनी जिंदगी पर लागू करते हैं और हम कितना उस पर अमल करते हैं। बहरहाल फिर उसके बाद जोहर की नमाज आपने रास्ते ही में किसी जगह पर अदा फरमाई
और यहाँ तक कि आप असर के लिए मकाम सुगया पर पहुंचे, यहीं पर आपने मगरिब की नमाज भी पढ़ी और मगरिब की नमाज के बाद यहाँ पर जुलहिज्जा का चांद नजर आ गया। और उलमा का इस पर इत्तेफाक है कि उस वक्त में जुलकादा 29 तारीख को, यानी 29 दिनों का जुलकादा था और 29 के बाद जो रात आई उसमें चांद नजर आ गया, तो लिहाजा 29 का चांद था मकाम सुबिया में, तो मगरिब के बाद ये चांद नजर आया। इशा की नमाज भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहीं पर पढ़ी और फिर इशा के बाद आपने दोबारा सफर शुरू फरमाया, यहाँ तक कि फजर आपने मकाम बुस्तान एक जगह है वहां पर आपने फजर की नमाज अदा की और फिर वहां से दोबारा चलना शुरू किए। जोहर से पहले पहले आप मकाम अबवा पर पहुंचे, अबवा बड़ी बस्ती थी, तो यहाँ पर आपने कयाम फरमाया और उस मौके पर एक सहाबी साहब बिन जसामा लैसी रज़ियल्लाहु अन्हु, ये हुजूर की खिदमत में एक जंगली गधा लेकर आए शिकार करकर, तो हुजूर ने फरमाया कि हम तो एहराम में। मकाम रौहा पर एक सहाबी ने भी ऐसे ही हदिया पेश किया था गोश्त का, हुजूर ने कबूल किया था इसलिए कि उन्होंने हुजूर की नीयत से शिकार नहीं किया था। और यहाँ पर मकाम अबवा पर जो साहब बिन जसामा लेकर आए थे वो हुजूर की नीयत से लेकर आए थे, फरमाया कि हम एहराम की हालत में हैं, हम न शिकार करेंगे न शिकार की रहबरी करेंगे न हमारे नाम से शिकार किया हुआ गोश्त हम खाएंगे, आपने मना कर दिया। और उस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लोबिया या दूधी या इस तरह की सब्जियों की कोई चीज पेश की गई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही तनावल फरमाया। और फिर रिवायात में आता है कि मकाम अबुआ ही में, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा हजरत आमिना की कब्र मुबारक है, तो बाज़ रिवायात के मुताबिक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से अपनी वालिदा की कब्र पर जाने की इजाजत चाही, इस्तिग़फ़ार की इजाजत चाही और आपको इजाजत मिली, तो फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने वालिदा की कब्र पर गए हैं जहाँ पर 6 साल की उम्र में इसी रास्ते से गुजरे थे और वालिदा का इंतकाल हुआ था और सिर्फ 3 लोग काफले में थे, उम्मे ऐमन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके वालिदा, तो यहीं पर इनको दफनाया गया था और फिर यहाँ से उम्मे ऐमन लेकर हुजूर को आपके दादा की खिदमत में पहुंची थी। तो हुजूर ने अपने वालिदा की कब्र की जियारत की और फिर मगरिब से पहले मकाम अबवा से रवाना हुए। आगे चलकर एक मकाम है तलाअतुल यमन, एक छोटा सा मकाम है, वहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाकर मगरिब की नमाज पढ़ी और इशा की नमाज भी आपने वहीं पर पढ़ी। यहीं पर एक मौके पर जाहिर है कि मगरिब से पहले या इशा से पहले यह वाकया पेश आया, हुजूर को इस्तिंजे की जरूरत पेश आई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरख्त के नीचे या एक दरख्त के ओट में जाकर आपने इस्तिंजा किया। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा ने इस वाकये को देखा तो आपने उस जगह को निशानजद कर दिया कि यहाँ पर हुजूर ने इस्तिंजा किया। चुनांचे बाद में चलकर एक और मौके पर हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर का उसी रास्ते से गुजर हुआ, गुलाम साथ में था, तो हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर उतरे और उसी झाड़ी के पास गए और ऐसा बैठे जैसे इस्तिंजा करने के लिए बैठते हैं और फिर वहां से लौट कर वापस आए, गुलाम से पूछा कि पता है मैं क्यों गया था, कहा कि आप इस्तिंजा करने गए थे, तो मैं अभी भी बावजू हूँ लेकिन मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दरख्त के नीचे या इस दरख्त की ओट में इस्तिंजा करते देखा था, तो मैंने चाहा कि कम से कम हुजूर की नकल कर लूं, हालांकि मुझे इस्तिंजे का तकाजा नहीं था। तो ये सहाबाए कराम के इश्क के जज्बात थे और इश्क का इजहार था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बज़ाहिर बशरी आदतें थी, बशरी तकाजे थे, उसको भी महफूज रखा था। तो वो यहीं पर वो तलातुल यमन का मकाम है जहां पर ये वाकया पेश आया। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा की नमाज पढ़कर यहां से आगे बढ़े तो एक बड़ा मकाम आता है सनीयतु हरशा, हरशा की वादी, यहां से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे। यहां के पहाड़ बड़े ऊंचे ऊंचे पहाड़ थे और यहां के पहाड़ों के बारे में यह है कि इसके ऊपर अगर कोई आदमी खड़ा हो जाए तो वहां से बहरे अहमर भी नजर आता है, रेड सी जो है अरब के एक तरफ में है तो वो भी नजर आता है, इतने ऊंचे ऊंचे पहाड़ थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब यहाँ से गुजरे तो हजरत अबू बकर से पूछा अय्यु सनीयतु हादी, कि ये कौन सी वादी है, कौन सा इलाका है। हजरत अबू बकर ने फरमाया सनीयतु हरशा, ये हरशा की वादी है। फरमाया कि मैं देख रहा हूँ कि हजरत यूनुस बिन मत्ता अलैहिस्सलाम, यूनुस अलैहिस्सलाम ये इस वादी से एहराम की हालत में गुजर रहे हैं, गोया कि मैं इसको देख रहा हूँ, मतलब ये है कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम भी यहाँ से गुजरे थे। फिर उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े हैं,
यहाँ तक के फजर के मौके पर आप गदीर खुम पर पहुंचे, ये भी एक मकाम है गदीर खुम, और बाद में चलकर तारीखी एतबार से इस मकाम की बड़ी हैसियत हो गई थी। इंशाल्लाह जब उसका मौका आएगा तो उस वाकई को जिक्र करेंगे। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर फजर की नमाज पढ़ी और फिर आगे चल पड़े यहाँ तक के मकाम जुहफा पर पहुंचे। जुहफा ये मीकात में से एक मीकात है, जैसे यलमलम मीकात है, ज़ुलहुलैफा मीकात है, ऐसे ही जुहफा ये मीकात है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकाम जुहफा पर पहुंचे, यहाँ आपने आराम फरमाया, जोहर की नमाज पढ़ी, असर की नमाज पढ़ी, मगरिब की नमाज पढ़ी और ईशा की नमाज पढ़ी, यानी तकरीबन पूरा दिन आपने यहाँ पर कयाम फरमाया। ईशा की नमाज के बाद फिर आप दोबारा रवाना हुए, सारी रात चलते रहे यहाँ तक के फजर की नमाज मकाम कुलैया, एक छोटा सा मकाम है, आपने वहां पर फजर की नमाज अदा की और फिर जाश के मौके पर मकाम कुदैद, एक बड़ा मकाम है, वहां पर पहुंचे और फिर यहीं पर आपने जोहर असर मगरिब ईशा मकाम कुदैद में आपने कयाम फरमाया। इसी मकाम पर एक औरत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आई और उसने पूछा कि उनके साथ में उनका बच्चा था कंधे पर, फरमाया कि मैंने तो हज का एहराम बांधा है, क्या इस बच्चे की तरफ से भी मैं अगर हज करूं तो मुझे सवाब मिलेगा? फरमाया कि नाम लेकिन अजरुन, कि तुम्हें इस पर भी अजर मिलेगा। फिर उसके बाद ईशा के बाद आप दोबारा यहाँ से रवाना हुए, अब ये नवा दिन था, नवा दिन था और आप फजर की नमाज मकाम खुलैस पर आपने पढ़ी, जिसको अमज भी कहा जाता है और मकाम खुलैस भी कहा जाता है। आपने फजर की नमाज यहाँ पढ़ी और फिर जोहर से पहले पहले आप मकाम उस्फान पे पहुंच गए। उस्फान और जुहफा ये आज भी मदीना मुनव्वरा से जब आप मक्का की तरफ जाते हैं तो जो मारूफ रास्ता है बसों का और गाड़ियों का, तो वो मकाम जुहफा से भी गुजरता है और मकाम उस्फान से भी गुजरता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर भी जोहर असर मगरिब ईशा ये नमाजें पढ़ी और यहाँ पर भी पूछा अय्यु वादिन हादा, कि ये कौन सी वादी है? तो लोगों ने बताया कि ये वादी उस्फान है। फरमाया कि मैं यहाँ से देख रहा हूँ, लकद मर्र बिही लूतुन व नूहुन व सालेह, के यहाँ से हूद अलैहिस्सलाम व सालेह अलैहिस्सलाम व नूह अलैहिस्सलाम ये एहराम की हालत में इसी वादी से गुजरे हैं। यहाँ तक के फिर ईशा के बाद रवानगी हुई और फजर के लिए पहुंचे हैं मकाम कुराउल गमीम पर, ये आपका दसवां दिन है, कुराउल गमीम पर आप पहुंचे हैं। यहाँ पहुंचने के बाद फजर की नमाज के बाद कुछ सहाबा हुजूर की खिदमत में आए जो पैदल चलते आ रहे थे, कहाँ से? मदीना मुनव्वरा से, या रास्ते में जहां जहां से शामिल हुए तो पैदल चलते हुए आ रहे थे। और आप देख रहे हैं कि मुसलसल रात रात भर सफर हो रहा है, और जैसे कि इससे पहले भी बात आई थी कि रोजाना तकरीबन 45 से 50 किलोमीटर का सफर होता था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो जब आप यहाँ पर पहुंचे तो जो पैदल चलने वाले हाजी थे ये आए और हुजूर से शिकायत की कि हमारे पैर अब जवाब दे रहे हैं और चला नहीं जा रहा है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम नसलान इख्तियार करो। नसलान ये पैदल चलने का एक मखसूस तरीका है, तेजी से चलने का एक तरीका है। तो हुजूर ने फरमाया कि इस्तईनु बिन नसलान, नसलान के तरीके पर चलो। आज की साइंस भी बताती है कि वो जो मखसूस तरीका है तेजी से चलने का, कि उसकी वजह से आदमी लंबा सफर तय कर सकता है और पैरों में तकलीफ और दर्द भी कम होता है इसके जरिए। बहरहाल फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोहर के वक्त में मकाम मर्रु जहरान पर पहुंचे और फिर असर के वक्त में मकाम शरीफ पर पहुंच गए। मकाम शरीफ ये बिल्कुल मक्का मुकर्रमा से करीब मकाम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ सहाबा इकराम को जो दरमियान से शामिल हो गए थे उनसे कहा था कि भाई अब तुम एहराम अच्छी तरह से बांध लो। और यहीं पर एक वाकया पेश आया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खेमे में दाखिल हुए, अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के पास, तो वो रो रही थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या बात पेश आई? लअल्लकि नफिसति, शायद तुम्हें उज्र पेश आ गया होगा। फरमाया कि हाँ मुझे उज्र पेश आ गया है और काश के मैं आज इस साल हज के लिए निकलती ही नहीं तो कितना अच्छा होता। असल में ये था कि उनको अफसोस ये था कि बज़ाहिर उनको ऐसा लगा कि चूंकि औरतों वाला उज्र पेश आया है तो अब मैं हज नहीं कर पाऊंगी। तो इसलिए उन्होंने कहा काश मैं नहीं निकलती तो अच्छा होता। हुजूर ने कहा कि नहीं, ला तकूली दालिक, ये इस तरीके से ना कहो, बल्कि तुम हज के तमाम आमाल कर सकती हो सिवाय बैतुल्लाह के तवाफ के, कि बैतुल्लाह में दाखिल नहीं हो सकते हैं, बाकी उज्र की हालत में हज के तमाम अरकान आदमी कर सकता है, इसमें कोई हरज नहीं है। तो यहीं पर मकाम शरीफ में ये वाकया पेश आया था।
फिर उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर की नमाज के बाद मकाम शरीफ से निकले हैं, और या तो मगरिब से पहले या ईशा से पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वादी ज़ी तुवा में पहुंच गए, और ये बस हरम शरीफ से 1.25 किलोमीटर के फासले पर है। तो ज़ी तुवा के कुएं के पास आपने कयाम फरमाया, आप मक्का में दाखिल नहीं हुए बल्कि आपने वहीं पर कयाम फरमाया, और ये आपके 10 दिन का सफर मुकम्मल होता है। यहाँ मदीना मुनव्वरा से लेकर मक्का मुकर्रमा पहुंचने तक आपने यहीं पर मगरिब और ईशा की नमाज अदा फरमाई, कयाम भी फरमाया, और फिर फजर की नमाज यही मकाम ज़ी तुवा में पढ़ी, और फिर आपने गुस्ल फरमाया। और गुस्ल फरमा कर ये जो गुस्ल था ये मक्का में दाखिल होने का गुस्ल, चुनांचे मक्का मुकर्रमा में दाखिल होने से पहले भी गुस्ल करना सुन्नत है। आप फिर मक्का मुकर्रमा में दाखिल हुए, ऊंटनी पर सवार होकर ही और सबसे पहले आप पहुंचे हैं बैतुल्लाह में, और बैतुल्लाह में पहुंचने के बाद सबसे पहले हजरे अस्वद का जाकर बोसा लिया, और फिर आपने तवाफ फरमाया बैतुल्लाह का, जिसमें पहले 3 तवाफ में आपने रमल किया, और फिर उसके बाद चादर का इस्तेबा भी किया था। हालांकि ये रमल का वाकया फतह मक्का के मौके पर पेश आया था, लेकिन अब भी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सुन्नत को बाकी रखा, इसलिए हाजियों के लिए यही है कि वो जिस तवाफ के बाद सही करने वाले हों तो वो रमल भी करेंगे और इस्तेबा भी करेंगे। तो बहरहाल हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवाफ शुरू फरमाया बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द कहकर, और फिर आप जैसे रुकने यमानी के पास पहुंचे रुकने यमानी का भी आपने इस्तेलाम फरमाया, और फिर उसके बाद रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार, यहाँ तक के पहला चक्कर पूरा हुआ। इसी तरीके से 7 तवाफ आपने मुकम्मल किए, फिर आप मकाम इब्राहिम के पास आए। अब जो मकाम इब्राहिम है वह तो बैतुल्लाह से काफी फासले पर है, ये हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के जमाने में ये फासला किया गया, वरना पहले ये बैतुल्लाह से बिल्कुल मिला हुआ था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह मकाम इब्राहिम के पास खड़े हुए कि मकाम इब्राहिम भी सामने है और बैतुल्लाह भी सामने है, और आपने तवाफ की 2 रकात यहाँ पर पढ़ी, और पहली रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह काफिरून और दूसरी रकात में सूरह इखलास पढ़ा, और फिर दोबारा आप हजरे अस्वद के पास आए, दोबारा इसको बोसा लिया, गोया के ये नवा बोसा था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हजरे अस्वद में। और आप जो मक्का में दाखिल हुए हैं, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह तो फरमाते हैं 4 ज़िलहिज्जा को दाखिल हुए और इतवार का दिन था, लेकिन दीगर हिसाबदान फरमाते हैं कि नहीं, ये 6 ज़िलहिज्जा थी और मंगल का दिन था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में दाखिल हुए, तवाफ से फारिग होने के बाद फिर आप सफा मरवा की तरफ आप बढ़े, और आपने वहां पर सही फरमाई, और सही करने के बाद फिर उसके बाद चंद सहाबा हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु यमन से यहाँ पर पहुंचे, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को हुक्म दे दिया कि अब अपने अपना एहराम खोल लो। असल में जमाने जाहिलियत में होता ये था कि हज के सफर में उमरा नहीं किया करते थे, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत के लिए आसानी फरमा दी, कहा कि नहीं, हज के सफर में तुम उमरा भी कर सकते हो। तो लिहाजा जो लोग उमरा का एहराम बांधकर आए थे उनसे कहा कि अब एहराम खोल दो, हज के लिए दूसरा एहराम बांध देना। चुनांचे आजकल हमारे यहाँ से भी जो आमतौर से हज्जाज जाते हैं वो यही हज तमत्तु करते हैं, पहले उमरा करते हैं फिर हलाल हो जाते हैं फिर उसके बाद दोबारा एहराम बांधते हैं। लेकिन बाद सहाबा इकराम को बड़ा तरद्दुद हुआ, इसलिए कि जमाने जाहिलियत में ऐसा नहीं होता था। हुजूर ने फरमाया कि मैं भी एहराम खोल देता और ये एक नई चीज की इब्तिदा करता, लेकिन चूंकि मेरे साथ कुर्बानी का जानवर मैं लेकर आया हूँ तो इस वजह से मैं एहराम नहीं खोल सकता। अलबत्ता बाकी तमाम हजरात से कहा, सिवाय चंद लोग हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत तलहा वगैरह, इस तरह के कुछ सहाबा थे कि जो हुजूर के साथ एहराम पर बाकी रहे। तो लिहाजा हुजूर का जो एहराम था वो क़िरान का एहराम था, यानी एक ही एहराम में उमरा भी फरमाया और हज भी फरमाया। अलबत्ता सहाबा इकराम से फरमा दिया कि तुम हज तमत्तु कर लो, कि पहले उमरा करने के बाद फिर एहराम खोल देना फिर उसके बाद दोबारा एहराम बांधना। तो इस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमरे के अरकान को आमाल को अदा किया, और फिर मकाम हजून, एक मक्का का मकाम है, वहां पर आपने कयाम फरमाया। तो अगर जो है आप इतवार के दिन दाखिल हुए हैं तो पीर मंगल बुध ये 3 दिन आपने मकाम हजून ही में कयाम किया, और उस दरमियान आपने न कोई उमरा किया न कोई तवाफ किया। और अगर जो है दीगर हिसाबदानों के मुताबिक अगर आप मंगल के दिन दाखिल हुए हैं तो आपने सिर्फ बुध का दिन मकाम हजून में कयाम किया, इसलिए कि जुमेरात का दिन 8 तारीख हो जाएगी
और जुमा के दिन 9 तारीख अरफात का दिन होगा, तो बहरहाल या तो 3 दिन आपने मक्का में कयाम किया या 1 दिन कयाम किया और फिर उसके बाद आपने हज के अरकान अदा किए, अल्लाह तबारक तआला ने चाहा तो इंशाल्लाह हज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसा फरमाया इसको अगली मर्तबा में बयान करेंगे। अल्लाह तबारक तआला हमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी और सीरत के एक एक पहलू को जानना भी आसान फरमाए और उस पर अमल करना भी हमारे लिए आसान फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।